Okay, let's get to that. Although I clarified it in a Google Classroom message, and I also modified the video, but I'll just repeat it for those who missed that out, that the way I explained thermal equilibrium last time was wrong because I mixed it up with the equilibrium. You know, in equilibrium, all the properties are the same, but that applies to one system, yeah, a single system. So turn off your mics, okay, all of you. So the idea of equilibrium applies to a single system, and when we are talking about thermal equilibrium can also be applied to a single system. Yeah, so if you have one system and you say it is in thermal equilibrium, all the properties related to thermal, all the thermal properties will be the same, constant with respect to time. But when we say that one system is in thermal equilibrium with another system, yeah, so let's say I have one system and I have another system, and I want to say that these two are in thermal equilibrium. One of them can be a system and the other can be a surrounding. So by that we mean that the thermal interactions have stopped. Yeah. So initially, when you bring them into contact, there may be some interaction, thermal interaction, heat interaction, or any non-organized interactions. Yeah. It can be heat interaction. It can be any other type of interaction, non-organized, and when all these interactions stop, how you will know that all the interactions have stopped? There is no more interaction. You will measure the properties of this system, and you will measure the properties of this system, and both these properties will be constant with respect to time. But they may be different. So the properties of this system, let's say system 1, may be different from the properties of system 2. What is required is a condition for thermal equilibrium between these two is that both these properties at both for both systems, they must be constant with respect to time. So one simple example is mass. Yeah, you can have a small system and a large system, and they have two different masses or different volumes. Yeah, no problem. But when the interaction stops, then you say that okay, now these two systems are in thermal equilibrium, and at that point you can assume a property called temperature, which is the same in both these systems. So temperature must be the same because that is the reason you are defining this thermal equilibrium between these two systems. Okay, now this actually means something which many people miss out. So what is a prerequisite for defining temperature? Can you say that name by this discussion? I can only define temperature if, or I can only assign value to temperature if I can establish what? Thermal equilibrium. Ye baat samajh aa gayi aapko? Yes or no? नो सर नहीं, मैं ये बता रहा हूँ कि थर्मल जो टेम्परेचर का जो कॉन्सेप्ट है उसके लिए जरूरी है कि टू सिस्टम्स मस्ट बी इन थर्मल इक्विलिब्रियम, बिकॉज विदाउट दैट यू कांट इवन कंसेप्चुअलाइज टेम्परेचर. सो वट एवर वैल्यू ऑफ टेम्परेचर यू इमेजिन, दैट इज बाय डेफिनेशन असाइंड व्हेन टू सिस्टम्स आर इन thermal equilibrium. Samajh aa gayi? So temperature can only be defined at equilibrium. Non-equilibrium mein koi temperature nahi hota. Ab samajh aa gayi baat? Ji. So it's you have to keep this in mind because it's very easy to miss out. Okay. You can try to do things. But whenever you speak of temperature in thermodynamics, at least in equilibrium thermodynamics, I mean, you don't say it, but
By classical thermodynamics, we mean equilibrium thermodynamics. So all these properties are defined at some equilibrium. So that was a clarification. Let's move on. These are temperatures. And I just want to show you without explaining anything, but I want you to read this. Can you see these four units of pressure? I just want you to notice this, okay? So Pascal is the one Newton per square meter, kilopascal, of course, and bar is actually 10 to 5th Newton per square meter, and megapascal, you know it. We will also explain these other units. Let's put this wrong way. So let's see if I can go to previous page. Yeah. This pound per square inch, maybe we will need this in problems. I don't want to discuss it now. It is that British imperial system. The other unit you must keep in mind is standard atmosphere. You also know that, yeah. So the value in Newton per square meter or Pascal is that one, yeah, this one. And these are values in other units. I mean, but you will get used to these units, don't worry. You should not focus on units too much at this point. I'll only focus on things that are important. So one other thing which I last time miss out, maybe I just show you this diagram again. So how many scales can you see in this picture? Four. Which one is the one which I did not discuss last time? The third one, Rankine. So because I told you that there is this imperial system, so they use Fahrenheit and Rankine, and the international system of units use Celsius and Kelvin. Now, Celsius and Kelvin have a relationship. They only differ in what? In their zero. Otherwise, they have the same. If you look at their gradation, one unit interval of Kelvin is the same as one unit interval of Celsius. So the only difference between these two is that Kelvin has an absolute zero, and the zero of Celsius is not absolute, it's just a reference. Yeah. Okay, the same is the case with the Rankine and Fahrenheit. One unit interval of Fahrenheit is the same as one unit interval of Rankine. Rankine has absolute zero and Fahrenheit has a reference zero. ये फर्क समझ आ गया दोनों में? अब आप मुझे एक बात बताएं कि केल्विन और रैंकाइन में क्या फर्क है? Can anyone tell me? What is common and what is different between Kelvin and Rankine? The common thing is absolute zero. So they both have absolute zero. Yeah? And what is different? The interval. The interval is different. So if you look carefully, you can see that temperature in Kelvin and temperature in Rankine, I will write that zero, they are related by 1.8. Let me just check it. Hope I'm not missing out something. No, it's the other way around. Yeah, it's the other way around. So, temperature in Rankine is 1.8 times temperature in Kelvin.
And it is because the one interval of Rankine is smaller than one interval of one unit interval of Kelvin. Yeah, so that's what you need to remember. Now, such a relationship between units, this is, you have seen this like last time. Can you remember the last time I gave you a relationship between two units? What was that? That was between kilogram and pound, if you remember. Yeah, what was the relationship? Can anyone remember? 2.2? 1/2. Okay, so is kilogram 2.2 pound? Yeah? Yes, sir. Yeah, okay. So what is common between these two equations? What pattern do you see? They both are related by a constant factor, yeah? Multiplicative factor. Remember this. This is very trivial, but you must remember it, that this kind of relationship is only possible when you have an absolute zero. When you have an absolute zero. So when you have zero, when you say 0 kilogram, it literally means zero mass. There is no reference, okay? It's not with respect to something. And when you say 0 pound, it also means literally zero. Ye relationship possible nahi hai, for example, between K and C. Q. You cannot relate K and C with such a relationship. Kyunki unme se ek ka reference kya hai? Absolute zero nahi hai. To usme multiplicative nahi aayega. Is ke liye aapne naam suna hoga, interval scale and ratio scale. Has anyone seen this before? Interval scale and ratio. So Rankine and Kelvin, they are ratio scales. They are ratio scales. And Celsius and Fahrenheit, they are interval scales. Ye pata hai kyun important hota hai, interval scale or ratio scale? Let me just give you an example to see why it is so, why it is important to note. Let's say main keh raha hu ki mere paas aap koi temperature bata sakte hain Celsius mein? कोई भी टेम्परेचर बता दे मुझे सेल्सियस. 30 डिग्रीज. और ये लेट से ATC1 है, और अब दूसरा बता दें जो इसका डबल है, ठीक है? तो ये क्या हो जाएगा? 60. कैन आई से दैट अ बॉडी एट 60 डिग्री सेल्सियस इज ट्वाइस एज हॉट एज अ बॉडी एट 30 डिग्री सेल्सियस? यस. Yes, बस यहाँ गड़बड़ कर दी ना आप लोगों ने. थोड़ी देर पहले यही तो मैं बताना चाह रहा था, इंटरवल स्केल है, दोनों का रेफरेंस जीरो है. अच्छा, अगर आपकी मैं बात मान लू तो एक काम कर लेते हैं ना, इसको मैं जीरो कर देता हूँ और इसको मैं क्या कर देता हूँ, टेन. अब क्या कहेंगे आप? अब आप कहेंगे कि 10 डिग्री सेल्सियस, अ बॉडी एट 10 डिग्री सेल्सियस इज इन्फिनेटली एज हॉट एज अ बॉडी एज 0 डिग्री सेल्सियस. अब ये कहना चाहते हैं मुझे 10/0. प्रॉब्लम समझ आ रही है? प्रॉब्लम क्या है इसमें? यहाँ पे ये रेशो स्केल नहीं है. आप ट्वाइस क्या है, व्हाट डू यू मीन बाय ट्वाइस? ट्वाइस इज रेशो. रेशो एप्लीकेबल तब होता है जब स्केल भी रेशो स्केल. यू कैनॉट अप्लाई ट्वाइस एंड हाफ टू एन इंटरवल स्केल. सो नेवर से दैट इन फ्रंट ऑफ मी अगेन. ओके, हाँ, अगर ये केल्विन में होता तो आप कह सकते हैं केल्विन में जीरो जो है ना, ऑफकोर्स ये नॉन जीरो वैल्यू की होगी तो आप कह सकते हैं, लेट्स से ये 2 है और ये 4 है केल्विन में, तो आप ये कह सकते हैं कि ये 2 केल्विन है और ये 10 केल्विन है, सो इट्स 5 टाइम्स एज हॉट एज 2 केल्विन.
Okay, one more thing which I, before I move on to the next chapter, because in this chapter there are no exercises. These are simple quizzes which I would like, I would like you to actually figure that out. It's just a summary. And look at this example, okay? We have already discussed this. Yeah. So maybe if I ask you, let's say if I look at this system, yeah, this one. So can you tell me what are the interactions? What interactions can you see? Imagine a turbine generator, yeah? So there is mass flow, yeah? There is air, mass crosses a boundary, so mass flow. And that kinetic energy of that air is then converted to the kinetic energy of the turbine. Yeah. And it's a closed, is it a closed system or an open system? Tell me. Is it an open system or a closed system? Open system. It's an open system because air mass can. Okay. Yeah. So we have discussed now the energy entering the system through which mechanism or which process? Through mass flow. Now, can you tell me which form, which interaction is responsible for energy to leave the system? Electrical energy. So, and can you tell me what is there anything stored in this system? Can this system store energy? That depends on what? How do I know if the system can store energy, or is the energy inside the system increasing or not? We'll have to compare the input output. Actually, the energy of this turbine will determine that, yeah? If that is accelerating, then you can say that the kinetic energy inside the system is increasing. If it is decelerating, it is decreasing. But if it is constant, you can say that, okay, it's in a steady state because the input energy is the same as the rate of input energy is the same as the rate of output energy, and then it's in a steady state. So similarly, you can work out the interactions in the second system, this one. What are the interactions there quickly? What goes into the system? Electrical energy goes into the system. What leaves the system? Heat. Yeah, because the battery gets hot. And what is accumulated in the system? Charge. That is also electrical energy. Yeah, this is also electrical energy, and this is the energy here. It's actually chemical energy, you can say, not electrical. It is chemical energy. So, because you are charging the battery, yeah? So, when you charge the battery, that electrical energy converts to which energy? Chemical energy. So, you should be able to identify system and boundary and the type of interaction. So, before I move on to the next... just to summarize, if you look at these key equations, I think I missed out this part, but you are clever enough. What was this small m? What did this represent? If you remember, it was mass, yeah? And m is probably the number of,
I don't know, moles or something. I think if you look it up, there it is some number of moles, and when you divide mass by that, yes, sir. I think molarity. I think so. So this small n will give you the number of moles, So it gives you it's the amount of substance. So you can, the amount of substance is typically reported in moles, number of moles. And if I have to be very precise, it's not number of moles in this book. In this book, it's number of kilomoles, okay? So you have, the M has to be in units so that you get number of kilomoles. Anyway, if you now notice this, these equations, the four remaining equations, only this equation, the first one, the second one basically, this one, has this 1.8 factor. Yeah, so all the other equations have this additive factor, and that's why you can the consequence of that is that you can take this equation and you can say, okay, my physical temperature is okay, let me remove this. If I take that to be I can either report this, let's say I report this in 5 Kelvin, and I can also report that in something Rankine. And if I want to convert this, I just need to multiply it by the right number. Yeah? That can be done because it's ratio scale. Somebody has to remind me, I don't want to discuss it now because I need an example to discuss that. So somebody has to remind me, let me just call all, and when did you hear this name for the first time? Let me write it down. Can you remember in which class you heard this for the first time? Yeah, so Cartesian plane, so what he did, actually Cartesian plane is a very old concept from geometry. It's from geometry. Now geometry is pure, it has no physical, it's a pure abstract idea, okay? So what I mean by that is that if you have a rectangle, yeah, in geometry, remember in geometry, I'm not talking about rectangle in your day-to-day life. So and if, let me just give you, let's give me some value here. What, just any typical value on this side. Anything. Let's say I write 2 here, yeah. And let's say I write 1 here. So what will be the unit of this 2 and this 1? Can you tell me? If I am into pure geometry and pure Cartesian plane. Or a line, I have a line, and I say that, okay, this line, and by line I mean the line of geometry, okay? Not the line you draw on the board, yeah? That's a different thing. So I also have drawn this as a line, but think of it as an abstract line. So let's say this this is 2. So what should be the unit of this 2? Can you tell me? It depends upon the scale we are taking. Yeah, so which just give me an example. Meter. So you will say meter.
somebody else could say, okay, centimeter. Yeah, I could say ki nahi, what I mean by this is 2 kilograms. So ye kaun decide karega? Samajh aa rahi hai? So basically, when you say geometry, there is no unit. Okay, this has to be very clear. वो आपने अलग से कहीं नोट करना होता है. सो इफ यू हैव अ ट्रायंगल और अ लाइन ऑफ ज्योमेट्री, इट इज प्योरली एब्स्ट्रैक्ट थिंग, इट हैज नो रिलेवेंस, नो इंटरप्रिटेशन, नथिंग. ये बात समझ आ गई? यस सर. अच्छा, अब आपने एक नाम सुना होगा, लेट मी जस्ट राइट दिस नेम. उसका नाम था डिस्कार्टेस. हु हैज हर्ड दिस नेम? Has anyone heard this name before? ये जो कार्टेशियन प्लेन है ना, इट गोज बाय हिज नेम. ओके, मे बी ये डेस्क पता नहीं अलग रखते हैं. सो व्हाट ही डिड एक्चुअली, ही केम अप विद अ वेरी क्लेवर आइडिया. या सो गिव मी सम फिजिकल क्वांटिटी. I need 2 examples. Give me, I will now have 2 plots. Can you give me some quantity here and there and some quantity here and there? Just any quantity. Let's say this is time, yeah? And this is velocity, yeah? And here, let's say this is can I do? Let's say this is distance. Yeah, let's say this is distance, and this is force. Yeah, ये चारों क्या हैं? They are all, what is common? They are all physical properties. They are not abstract. ठीक हो ये बात? अच्छा, मुझे बताएं, यहां पे भी मेरे पास एक वेलोसिटी है जो इस तरह चेंज हो रही है, और यहां पे फोर्स है जो कि उसकी एक फिक्स्ड वैल्यू है बिटवीन 2 वैल्यूज. अब लेट्स से ये जो वैल्यू है, ये लेट्स से ये 2 न्यूटन है और ये 1 मीटर है. ठीक है, और ये क्या है, लेट्स से 1 सेकंड है ये वाला, और ये क्या है, 2 मीटर पर सेकंड. तो आप क्या कहेंगे कि यहां पे एरिया क्या है, बता सकते हैं कोई? ये एरिया कैन यू टेल मी? This is 2 meter per second. So you would say that the area here is 2 meter. And what is the area here? यहाँ पे क्या होगा? Come on. क्या हो गया यहाँ पे एरिया बताएं? 2 मीटर. 2 मीटर हो गए? 2 न्यूटन मीटर. 2 न्यूटन मीटर. और न्यूटन मीटर क्या, आप क्या कहते हैं? जाउलिया किलोग्राम मीटर पर सेकंड. नो, 2 न्यूटन मीटर जाउल हो गया ना. अच्छा, अब मुझे बताएं, आप मुझे ये बता रहे हैं कि ये भी एरिया है और ये भी एरिया है, इस एरिया का यूनिट 2 मीटर है और इस एरिया का यूनिट 2 जूल है, तो ये दोनों ठीक हो सकते हैं? यस और नो? यस. नहीं तो फिर क्या है, फिर एरिया का यूनिट क्या है? आप, मैं, आप, आई आस्क यू व्हाट इज द यूनिट ऑफ एरिया, कभी आप मुझे मीटर बताएंगे, कभी आप मुझे जूल बताएंगे.
अब मैं इसको किसी और प्लॉट यहाँ पे डाल देता हूँ, यहाँ पे एक्सेलरेशन है और यहाँ पे टाइम है, तो फिर इस एरिया का यूनिट क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकंड। हाँ तो इसको ये मैं गलत है ना, ये आप लोगों ने गलत पढ़ा है बेसिकली। दैट इज नॉट व्हाट इज मेंट बाय एरिया अंडर द कर्व। ये बेसिकली किस चीज की बात हो रही है, एरिया अंडर द कर्व की। एरिया अंडर द कर्व इज अ प्योर मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट एंड द मैथ डजंट केयर वेयर यू अप्लाई इट, इट विल ऑलवेज हैव वन यूनिट। जो मैंने इससे पहले, जो आपको हिंट भी समझ नहीं आ रही ना, मैंने इससे पहले ज्योमेट्री की एग्जांपल क्यों दी थी आपको, क्योंकि जो रेक्टेंगल है ज्योमेट्री का, उसका एक ही यूनिट होगा, वन वन वन। जब आप उसको अप्लाई करेंगे तो यूनिट्स आप देंगे और उसको आप एरिया नहीं कहेंगे। समझ आएगी बात? दैट इज नॉट एरिया। व्हेन यू से एरिया, तो अब इसको हम ठीक कैसे करेंगे, क्योंकि ये सारा डिस्कार्डस ने किया है। उसने ऐसे नहीं किया जिस तरह हम इसको पढ़ रहे होते हैं। उसने इसका हल ऐसे ढूंढा है, मैं बता देता हूं। लेट मी गिव यू वन मोर एग्जांपल, जस्ट टू मेक श्योर दैट यू आर फॉलोइंग मी। लेट मी हैव अ सॉरी रेक्टेंगल। ओके, आपने पढ़ा है इसमें सिग्नल सिस्टम में यूनिट स्टेप फंक्शन, तो कहाँ से स्टार्ट होता है और यहाँ पे क्या होता है, उसकी वैल्यू वन होती है ना। तो अब मुझे कभी ये वन वोल्ट चाहिए, कभी ये मुझे वन मीटर चाहिए, मीटर पर सेकंड चाहिए, कभी ये मुझे जो है ना वन एम्पेयर चाहिए, तो ये सारे यूनिट स्टेप फंक्शन हो गए, नहीं हुए ना सारे। समझ आ गई? यहाँ पे भी ये है कि द मैथमेटिकल यूनिट स्टेप फंक्शन हैज नो यूनिट्स, वो आप बाद में यूनिट्स ऐड कर लें। सो इट सबका हल ये है, मैं हल बता देता हूँ, एंड दैट इज समथिंग विच यू नीड टू रिमेंबर। ये मैंने फिर कोई गलत चीज प्रेस की, गो टू एंड यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस ओनली वंस। ओके ओके, लेट मी नाउ डिलीट दिस and let me tell you what actually Descartes did and what he meant by this. So wo kya karega, wo yahan pe ye karega, let's go back to that example of force and distance. Yeah, so what he would do, he would hear if, because this x could mean two things, either this x is physical, and in which case x will have, for example, the units of meters, yeah, like let's say 2 meters or 1 meter, let's say, yeah, 1 meter, and let's say yahan pe x ki koi bhi value hai aur f ki value kya hai, let's say wo 2 newton hai. So he said that okay, this Cartesian plane is only acceptable if you write pure numbers here, so he will not allow you to write 1 meter here. Ye maine likha hai sirf aapko ये केस समझाने के लिए। दिस अकॉर्डिंग टू डिस्कार्ट इज टोटली रॉन्ग। वो क्या लिखेगा, वो यहां पे क्या लिखेगा, वन, और यहां पे वो क्या लिखेगा, वो कहे कि आप, मैं वन और टू लिखूंगा, आप इसको मीटर समझते हैं या न्यूटन, ये आपका अपना मसला है, मेरा मसला ये डिस्कार्ट का मसला नहीं है कि इस वन से आपका क्या मतलब है और इस टू से आपका क्या मतलब है। तो अब इसका हल ये है कि इस x का, व्हाट शुड आई डू विद दिस x सो दैट दिस इज वन, मैं क्या करूंगा, x डिवाइडेड बाय मीटर, मीटर, और यहां पे क्या हो जाएगा, तो यू गॉट रेड ऑफ यूनिट्स, या फोर्स डिवाइडेड बाय न्यूटन ना, फोर्स डिवाइडेड बाय न्यूटन। अब ये कार्टेशियन प्लेन बन गया क्योंकि आपने यूनिट्स हटा दिए ना। अब मुझे बताओ ये एरिया क्या है, टू, टू, और ये कौन सा एरिया है जो ज्योमेट्री में
ट्रायंगल क्या होता है, और पूरी दुनिया में आप जिस नस्ल से भी हो, जिस जो जो जबान बोलते हो, जिस मुल्क में भी हो, टू का मतलब टू ही होता है, एंड यू वुड नॉट केयर कि ये टू मेरे पास फिजिक्स में आया है, ये मेरे पास केमिस्ट्री में आया है, मेरे पास सर्किट में आया है, ये मेरे पास EMS में आया है, यू डू नॉट केयर अबाउट दैट. टू इज टू. सो मैथ मस्ट बी, मैथमेटिक्स एंड ज्योमेट्री मस्ट बी यूनिवर्सल. ये आपने जहन में बात बता दी. मैथ कैन नॉट रिलाई ऑन द एप्लीकेशन. वो एप्लीकेशन आपने खुद करना है, और वो एप्लीकेशन आपने कहाँ करना है, ये लेबल्स में आपने उसको करना है. और इफ दिस लुक्स अगली, तो फिर आप ये करें कि आप ये यहाँ से हटा दें इसको, एंड डिफाइन एफ एंड एक्स एंड एफ टू बी नॉन डायमेंशनल. आप कहें ये कि एक्स मीटर्स, या क्या एक्स मीटर्स एंड एफ न्यूटन्स, देन एक्स एंड एफ आर जस्ट प्योर नंबर्स. ये बात आपको याद रहेगी इस कोर्स में, because this I need to explain only once, I cannot explain this every time, okay? These things are said. तो ये book में भी आपको इस तरह की चीज़ें मिलेंगी, and you need to actually, you have to live with this, क्योंकि normally लोग इसके से ख्याल नहीं रखते. मुझे इसलिए पता है कि I have read the guidelines of, आपने नाम सुना होगा NIST का, NIST है ना, किस किस ने ये नाम सुना हुआ है NIST? ये एक इंटरनेशनल बॉडी है जो स्टैंडर्ड्स को डिफाइन करती है ना. सो दे एक्चुअली रिकमेंड ऑथर्स ऑफ जर्नल्स टू टेक केयर ऑफ दीज थिंग्स. सो दे टेल यू हाउ टू रिपोर्ट प्लॉट्स. प्लॉट्स करते हैं तो आप क्या लेवल कैसे डालेंगे, एंड सो ऑन. सो आई होप यू नो व्हाट आई मीन बाई दैट. सो लेट्स गेट टू द नेक्स्ट चैप्टर. और यहाँ पे हम क्या करेंगे कि आई विल स्टार्ट, बिकॉज आई वुड लाइक यू टू रीड दीज एग्जाम्पल्स, बिकॉज ये इस तरह की चीज़ें मैं कर चुका हूँ पहले लेक्चर में, ठीक है? ये मैं पहले लेक्चर में कर चुका हूँ. मैं सिर्फ वो चीज़ें डिस्कस करूँगा जो मैंने उसमें नहीं की थी. बट बिफोर दैट लेट मी डू समथिंग. लेट्स न्यू डॉक्यूमेंट सो दैट इट्स क्लीन. ओके, अगर आपको याद हो लास्ट टाइम हमने एक बात शुरू की थी, और वो हमने की थी अकाउंटिंग की. किसकी? कि अकाउंटिंग का एक प्रिंसिपल है जो कि थर्मोडायनामिक्स में, वी विल हैव टू रिमेंबर दैट. अकाउंटिंग मीन्स दैट यू वांट टू हैव अ बैलेंस शीट ऑफ समथिंग. दैट समथिंग कैन बी एनर्जी, दैट समथिंग कैन बी मोमेंटम, दैट समथिंग कैन बी चार्ज, व्हाटएवर यू आर एक्चुअली ऑब्जर्विंग. सो यू हैव अ सिस्टम एंड अ बाउंड्री एंड ए, सॉरी बाउंड्री तो ये हो गया, गलत कर दिया मैंने. बाउंड्री तो आपको नजर आ रही है, और बाहर क्या है? सराउंडिंग. ओके, सो अब यहां पे मैं एक एरो यूज करूंगा जस्ट टू मेक श्योर. सो द होल थीसिस ऑफ दिस कोर्स इज दैट वी हैव अ प्रॉपर्टी कॉल्ड एनर्जी, और मे बी लेट्स नॉट टॉक अबाउट एनर्जी, एनी क्वांटिटी. या it can be energy, it can be momentum, it can be mass, it can be anything. Yeah, so let's consider any quantity of interest. Now that quantity can get into the system by some process, that quantity can leave the system by some process, and that quantity can be accumulated inside the system by some internal process. ये तीन different चीजें हैं या नहीं है, पहले ये बताएं मुझे. Accumulation मतलब यह है कि system के अंदर कुछ हो रहा है, या कोई reaction हो रहा है, कोई process हो रहा है, whatever is happening, the quantity is increasing or decreasing. So increasing को हम positive accumulation कहेंगे, decreasing को हम क्या कहेंगे? नेगेटिव एक्यूमुलेशन. ठीक है, अब मैं ये कह सकता हूं कि ये सिस्टम कितनी क्वांटिटी प्रोड्यूस कर रहा है, कितनी क्वांटिटी, तो उसको मैं क्या कहता हूं, लेट्स नेम दैट प्रोडक्शन, एंड लेट्स नेम दिस क्वांटिटी व्हिच इज लीविंग द सिस्टम एज व्हाट, लेट्स कॉल दैट आउटपुट. नाउ दिस आउटपुट शुड नॉट बी कंफ्यूज्ड विद आउटपुट एंड इनपुट एंड सिग्नल सिस्टम, कि वहां पे वो इन्फॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करता है.
इनपुट और आउटपुट वहां पे किसको रिप्रेजेंट करता है उस कोर्स में, वो सिग्नल्स है, ये सिग्नल्स नहीं है, ये बेसिकली फिजिकल क्वांटिटी है जो कि इन आउट हो रही है। सो आपके पास कितने क्वांटिटीज हो गई, कितने मतलब एस्पेक्ट हो गए, आउटपुट एक वेरिएबल है, एक इनपुट है, एक क्यूमुलेशन है और एक प्रोडक्शन है जो आप करना चाहते हैं। व्हाट इज प्रोडक्शन? प्रोडक्शन इज इक्वल टू, कैन समवन रिकॉल, इट मस्ट बी आउटपुट, क्यों? क्योंकि ये प्रोड्यूस कर रहा है ना सिस्टम, माइनस माइनस इनपुट, क्योंकि जारी बात है इनपुट वो तो आप प्रोड्यूस नहीं कर रहे, वो तो उल्टा ले रहा है ना। आप फॉर एग्जांपल आप पैसे कमा रहे हैं और आप पैसे खर्च कर रहे हैं, तो आउटपुट आपका वो होगा, ठीक है। और ये जो एक्यूमुलेशन है, ये प्लस होगा या माइनस होगा? प्लस, प्लस होगा अगर ये प्रोडक्शन हो रही है एक्चुअली। अगर ये अंदर कोई चीज उल्टी डायरेक्शन में जा रही है तो यहाँ पे नेगेटिव साइन खुद ही आपके पास आ जाएगा। दैट इज व्हाट वी नीड टू रिमेंबर दिस दिस दिस। अब यहाँ पे हमारे केस में ये प्रोडक्शन मोमेंटम की भी हो सकती है, ये मास की भी हो सकती है, ये एनर्जी की भी हो सकती है, एंट्रोपी। सो लेट्स स्टार्ट विद एनर्जी, और नेक्स्ट चैप्टर इज एक्चुअली अबाउट एनर्जी। सो लेट्स से दिस इज द प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी, सो आई नाउ चेंज दिस क्वांटिटी टू एनर्जी। सो वी अस्यूम देयर इज अ हाइपोथेसिस, नोबडी हैज proved this, but there is a experimentally it has been observed, there is a hypothesis that every system on this earth, in whichever way you define it, must have a property which we will call energy, and we can write this equation for the energy, and that will be called Laplace equation. What? Balance equation. When we write this balance equation for energy, can you tell me what must be this production? Production ki jagah mein mujhe kya likhna padega? Production zero ki? Yeah, it is by iska koi mathematical proof nahi hai, but it has been observed for more than actually 3 to 4 centuries, and to this day nobody has actually observed anything contrary to this. So that's why it is called a law. Okay, law of conservation of ये जो आपने पढ़ा है ना, ये basically ये है। अब यहाँ पे गौर से हमने देखना है, accumulation system के अंदर हो रही है, input और output के लिए क्या चाहिए, boundary पे कुछ process चाहिए, boundary पे कुछ process चाहिए। अब यहाँ पे हम ये करेंगे, यहाँ पे एक चीज बहुत जरूरी है, जो बाउंड्री है ना, ये आपके जहन में आएगा कि हो सकता है ये फिक्स्ड हो, ये मूवेबल भी हो सकती है, बाउंड्री इधर उधर जा सकती है। कैन यू इमेजिन हाउ कैन दैट बी पॉसिबल? एन ऑब्जेक्ट इज मूविंग, तो बाउंड्री भी मूव कर रही है, या ए गैस इज एक्सपेंडिंग, पिस्टन, यू हैव अ पिस्टन या और ए गैस और वो एक्सपेंड कर रहा है, तो क्या होगा, उसकी बाउंड्री मूवेबल है। तो ये इसलिए जरूरी है कि ये एक्यूमुलेशन और ये इनपुट और आउटपुट। अच्छा, अब मुझे आप इनपुट की कोई एग्जांपल दे दें, कोई भी एग्जांपल, एनर्जी इनपुट कैसे आ सकती है, किन-किन, लेट्स गैदर प्रोसेसेस थ्रू व्हिच एनर्जी कैन एंटर अ सिस्टम, लेट्स गैदर दम, कोई एग्जांपल दे दें। मास ट्रांसफर हो सकता है, लेट्स से एयर इज एंटरिंग अ रूम, या व्हाई इज दिस अ ट्रांसफर ऑफ एनर्जी, टेल मी, देयर आर टू रीजंस फॉर दिस। अगर आप वो आइंस्टाइन वाली रिलेटिविटी को कंसीडर करते हैं तो आपको पता है मास इज इक्वल टू एनर्जी, एक तो वो बात हो गई। लेट्स से आप कहते हैं कि यार ठीक है उसको रहने दो, वो कांस्टेंट है, वो उसको डिस्कस नहीं करते, फिर भी ये एनर्जी ला सकती है, कैसे? गैस, एनी वन,
What if hot air is entering a cold room? Hot air entering a, इसको आप क्या कहते हैं? नाम सुना होगा आपने, कन्वेक्शन. ठीक है. सो नाउ डू यू एग्री दैट मास ट्रांसफर कैन ट्रांसफर एनर्जी? यस और नो? बोथ इन एंड आउट ऑफ द सिस्टम. सिमिलरली इफ हॉट एयर इज लीविंग ए रूम, यू कैन से दैट एनर्जी इज लीविंग द सिस्टम. सो दैट इज वन प्रोसेस. और प्रोसेस बताएं. Maybe you have a closed system and only energy only goes in and out in the form of heat. ठीक है. और मैंने आपको last time बताया था कि basically it's a transfer of entropy. ठीक है. It's a transfer of. अगर आप इसको ज्यादा डिटेल में देखना चाहते हैं तो, बट वी वॉन्ट टू टॉक अबाउट एनर्जी, सो वी जस्ट से ओके हीट. ओके, कोई और बताएं मुझे इसके अलावा, कोई मैकेनिज्म बताएं जिसमें एनर्जी सिस्टम को मिल सकती है. हाउ अबाउट फोर्सेस? फोर्सेस में क्या हो सकता है, कोई बता सकता है? मैं एग्जाम्पल भी दे चुका हूं इसका. फ्रिक्शन और रेजिस्टेंस कैन आल्सो इंक्रीज प्रोवाइड एनर्जी. या वो तो रिएक्शन होगा ना. यू कैन जस्ट टेक अ सिस्टम एंड जस्ट स्टार्ट मूविंग इट. तो आप उसको एनर्जी ट्रांसफर कर रहे हैं ना, हमने जो लास्ट टाइम किया था. यू आर रेजिंग एन ऑब्जेक्ट अबव द ग्राउंड. ठीक है. Yeah, you have a trolley and you have a trolley, yeah, and you are here and you just start pushing it. So yahan pe kaun si energy aap isko transfer kar sakte hain through forces, bataen? Kaun si energy? Kinetic energy. Aur kaun si energy transfer kar sakte hain through forces? लेट्स से यहाँ पे इसको आप स्क्वीज कर लेते हैं ना, इसको स्प्रिंग, यहाँ पे स्प्रिंग है और इसको आप एक स्प्रिंग है और आप उसको कंप्रेस करते हैं, तो आपने उस पर कौन सी एनर्जी ट्रांसफर कर दी उधर? इलास्टिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी. ठीक है ना, रेजिंग एन ऑब्जेक्ट एंड सो ऑन. और कोई एग्जांपल? आपने अभी तक डायग्राम्स में देखी है ना काफ़ी सारी चीज़ें. आप पावर प्लग लगाएं, वो क्या है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी. वो ना फोर्स में आएगा, ना मास ट्रांसफर होगा, ना हीट होगा. हाँ, उसके साथ साथ ये भी हो सकते हैं, लेकिन कंसेप्चुअली इट्स अ डिफरेंट टाइप. इन रियल हो सकता है देयर विल बी अ मिक्स ऑफ डिफरेंट थिंग्स. ठीक है. इस तरह मास ट्रांसफर में मास भी हो रहा है, हीट भी हो रहा है. सर, साउंड एनर्जी, वुड दैट बी लाइक विद मास ट्रांसफर? साउंड एनर्जी, आप बताए ना कि साउंड कैन ऑल्सो ट्रेवल इन वैक्यूम, या ठीक है ना. साउंड डजेंट रिक्वायर एयर टू ट्रेवल, सो एयर ओनली वाइब्रेट्स. सो आप बताए वो कौन सा ट्रांसफर होगा? उसमें क्या, कौन सी, आपको दो क्वांटिटीज चाहिए ना, दो क्वांटिटीज. एक प्रेशर ऑफ गैस है, एयर का प्रेशर होगा, और दूसरा क्या है, वॉल्यूम. इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आपको ये इलास्टिक एनर्जी की टाइप की चीज मिल सकती है. बिकॉज व्हेन यू कंप्रेस ए बलून, इट कैन एक्ट लाइक अ स्प्रिंग. तो उसको आप इलास्टिक एनर्जी नहीं कह सकते, लेकिन आप उसको या प्रेशर एनर्जी कह सकते हैं. क्या कह सकते हैं उसको? प्रेशर एनर्जी. सो साउंड में आप किस चीज को वेरी कर रहे हैं? वो वॉल्यूम ऑसिलेट कर रहा होता है बेसिकली. इट्स नॉट मूविंग कॉन्स्ट, लेकिन जिस तरह एसी है ना,
alternating current. Alternating current may be the charges don't have to travel, they're just vibrate. So sound is the AC version of mechanical motion, ठीक है? इसलिए उसको wave कहते हैं. Sound क्या है? Sound क्या है? Wave. और AC क्या है वो बताएं मुझे आप. जो alternating current है वो क्या है? Is that a wave? वो वेव है लेकिन आपने उसको वेव की तरह नहीं पढ़ा, आपने उसको एक और कॉन्टेक्स्ट में पढ़ा है. आपने उसको क्योंकि आपने सर्किट में कभी सर्किट में कौन सा वेरिएबल होता है, फॉर एग्जांपल ये करंट है और ये वोल्टेज है, तो ये किस चीज के फंक्शंस होते हैं दोनों? टाइम के ना. इन रियलिटी ये किसके फंक्शन होंगे? आप सर्किट के कोर्स की बात ना करना, इन रियलिटी बात करें. इन रियलिटी देयर विल बी फंक्शंस ऑफ व्हाट? देयर विल आल्सो बी फंक्शन ऑफ सम स्पेस कोऑर्डिनेट्स. आप ये अज्यूम करते हैं कि इसके साथ ये वेरी नहीं कर रहा, तो वहां पे आपको कौन सी मिलती है? यू गेट सर्किट थ्योरी. तो वहां पे ये ऑसिलेशन है बेसिकली. क्या है? वेव के लिए जरूरी है कि वो स्पेस वाला एलिमेंट भी उसमें हो. सो जो मैं आपको कहना चाहता हूं वो ये है कि ये नाम तो आप इस कोर्स में सुनेंगे डिटेल में, लेकिन वी कैन कैटेगराइज ऑल दीज डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंटरेक्शंस इनटू टू ग्रुप्स. ठीक है, इनटू, लेट मी मूव ऑन टू द नेक्स्ट. सो आई हैव ए बाउंड्री. I'm not writing system and surrounding, that's clear. These interactions which can bring energy in or out, they can be classified into two groups without getting into the details. One is organized, one is, and one is disorganized or random. Disorganized or रैंडम. आप मुझे बता सकते हैं कि जो ऊपर मैंने किए हैं इसमें से कौन कौन से ऑर्गेनाइज्ड और कौन कौन से रैंडम है? बताएं. मास ट्रांसफर, इज दिस ऑर्गेनाइज्ड और डिसऑर्गेनाइज्ड? और ये पता कैसे चलेगा, इसको डिफाइन कैसे करेंगे? जिसका फिर एक तरीका होता है कि कैन ऑल ऑफ इट बी यूज्ड इन बेस्ट केस सिनेरियो. इंजीनियरिंग में आपने एक चीज सुनी है बेस्ट केस सिनेरियो. क्या एक होता है बेस्ट केस सिनेरियो और एक दूसरा क्या होता है? सो ये सिर्फ इन थ्योरी या इन प्रिंसिपल की बात हो रही है, एक्चुअल बात नहीं हो रही है. इन थ्योरी और सो इन बेस्ट केस सिनेरियो का मतलब यह है कि आप सारे लॉसेस ज्यूम करिए, कोई फ्रिक्शन नहीं है, कोई रेजिस्टेंस नहीं है, फिर भी मास ट्रांसफर में क्या होगा? फॉर एग्जाम्पल, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन मास ट्रांसफर एंड यू पुशिंग ए ट्रॉली? दोनों में क्या फर्क होगा? मास ट्रांसफर बिकॉज इट कैन इन्वॉल्व हीट, और हीट का मुझे हमें ऑलरेडी पता है कि वो क्या है, वो ऑर्गेनाइज नहीं है. बिकॉज हीट टेक्स स्प्रेड्स एनर्जी इन टू द माइक्रोस्कोपिक मोशन ऑफ मॉलिक्यूल्स. हीट क्या करता है, वो एनर्जी को कहाँ पे डाल लेता है? वो एक ऐसे माइक्रोस्कोपिक दुनिया में डाल लेता है कि उसको वापस आप कर सकते हैं, लेकिन आपको नहीं पता वो 100% आपको वापस नहीं मिलेगी. हो सकता है 60% मिल जाए, 30% मिल जाए. बिकॉज इट इज एक्चुअली ए रैंडम फॉर्म ऑफ एनर्जी. ये बात समझ आ रही है? यस और नो?
मतलब आप कोई हॉट कॉफी का कप पड़ा हुआ है या कोई आप चीज कोई गर्म पड़ी हुई है, लेट्स से मैं आसान बात से समझा लेता हूँ, लेट्स से यू हैव एन ऑब्जेक्ट एट 100 डिग्री सेल्सियस एंड एंड द सराउंडिंग इज लेट्स से एट 50, ठीक है, और ये आप खोल लेते हैं ये और ये सारा टेम्परेचर दोनों क्या हो जाएंगे, अल्टीमेटली दे विल बोथ बी इन थर्मल इक्विलिब्रियम, लेट्स से दे बोथ कम टू 75, क्या पहले ये 100 था ये 50 था, कितना डिफरेंस था दोनों में, 50 का था ना, अब कितना डिफरेंस है दोनों में, जीरो हो गया ना, बल्कि मैं एक और काम बताता हूँ, बल्कि मैं इसको ऐसे एक्सप्लेन करता हूँ, लेट्स से आपके पास ये एक सिस्टम है कमरे के अंदर, कोई हीटर है जो कि 100 पे है और ये कमरा है और कमरा किस पे है 50 पे है और जो सराउंडिंग है लेट्स से वो क्या है वो किस पे है 20 पे है, इन दो के दरमियान कितना डिफरेंस है 50 का, इन दो के दरमियान कितना है शुरू में 30. Now this 50 gives you a chance to make this energy flow और इसमें से आप बीच में अगर आप कोई टैप करें इसको कोई मोटर शोटर लगा दें पेडल लगा दें सो यू कैन एक्सट्रैक्ट सम एनर्जी फ्रॉम दिस, ठीक होगी बात, सिमिलरली यहाँ पे भी आप लगा सकते हैं. अब आप लेट सपोज ये खोल दिया, ये आपने क्या कर दिया खोल दिया और ये दोनों किस पे आ गए ये दोनों, अब ये डिफरेंस कितना हो गया इन के दरमियान, अपेरेंटली डिफरेंस बढ़ गया है लेकिन असल में ये पूरा एनालिसिस मैं नहीं कर रहा, दी अवेलेबल एनर्जी बेसिकली व्हाट आई वांट टू से इज दैट दी अवेलेबल एनर्जी इज रिड्यूस्ड व्हेन हीट फ्लोज बिकॉज ऑफ being random, कोई भी आप random काम करते हैं ना तो you go from order to disorder, you go from order to disorder and you lose the available, you don't lose energy, total energy is still the same but the available energy for conversion to some useful form of energy is reduced. ये बात समझ आ गई, ये आपने मेरे ख्याल में physics में पढ़ा भी होगा कहीं पे. अच्छा तो इसका मतलब यह है कि हीट एंड मास ट्रांसफर दे आर बोथ फॉर्म्स ऑफ एनर्जी दैट इज नॉट ऑर्गेनाइज्ड और जो बाकी फॉर्म्स है फॉर एग्जांपल फोर्स हो गया, अब जब आप ट्रॉली को पुश करते हैं तो इसमें भी फ्रिक्शन आएगा, ठीक है, इसमें भी एयर रेजिस्टेंस आएगी, लेकिन आप बेस्ट केस सिनेरियो में एज्यूम कर सकते हैं कि अगर सारी चीजें ना हो, अगर सारी चीजें सारे एडवर्स इफेक्ट ना हो तो आप सारी की सारी एनर्जी जो है ना फोर्स वाली ये सारी एनर्जी आप कन्वर्ट कर सकते हैं यूजफुल किसी यूजफुल फॉर्म में. टिपिकली यूजफुल फॉर्म आप बता सकते हैं कि हमें डे टू डे एप्लीकेशन में क्या चाहिए होता है, टिपिकली हमें क्या करना, मशीनरी से हम क्या काम लेते हैं अक्सर, कोई एग्जांपल आप दे सकते हैं, लेट्स से आपने कोई ऑब्जेक्ट उठाना हो, ठीक है, आपने इसको यू वांट टू रेस्ट समथिंग, पानी आपने उठाना है यहाँ पे मोटर लगा हुआ है और आपने उसको टैंकी में पहुंचाना है, इट्स ऑल ए यूजफुल फॉर्म, आपने मतलब बेसिकली आपने काम कर दिया ना, यू गेट समथिंग डन, या आपने कोई वो मोशन कोई जो है ना वो रोबोटिक मोशन आपने कर दी. सो मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि जो ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म्स ऑफ एनर्जीज है ना ये they can be converted 100% to something useful, 100% assuming a best case scenario. ये बात समझ आ रही है? If you assume 100% efficiency is possible in theory, in
थीरी. जो रैंडम फॉर्म है उसमें इवन इन थीरी यू कैन नॉट गेट 100%. फर्क समझ आ गया दोनों में? ये आप मुझे बता दीजिए, कैन यू नाउ डिस्टिंग्विश? सॉरी दोबारा बता. मैं ये कह रहा हूं जो ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म ऑफ एनर्जी है ना, ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में आपके पास फोर्सेस आ जाते हैं, मैकेनिकल ना, मैकेनिकल, काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है, केमिकल एनर्जी, ऑल दीज आर कॉल्ड ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म्स ऑफ एनर्जी. दे व्हेन समथिंग लाइक दैट हैपेंस एट द बाउंड्री, दे दीज इंटरेक्शंस कैन बी कन्वर्टेड टू समथिंग यूजफुल विद 100% efficiency if you ignore all the losses, if you ignore all the losses. But the random form of energy like heat and mass transfer, वहां जो कि वो involved है ना entropy, वो हम पढ़ेंगे आगे. वहां पे why is this possible 100%? Because these are all reversible. These are all. तो आप इलेक्ट्रिकल से मैकेनिकल में कन्वर्ट कर दिया. मैं एग्जाम एज्यूम कर रहा हूँ आपके पास एक जनरेटर है, जस्ट एज्यूम ना, आपके पास क्या है, जनरेटर है और आइडियल है, आइडियल है, और यहाँ पे क्या है, मोटर है. आप क्या करते हैं, आप ये इलेक्ट्रिकल को मैकेनिकल में कन्वर्ट करते हैं और लेट्स से कोई लॉसेज नहीं है, तो ये जो मोटर का फ्लाई व्हील है इट विल कीप मूविंग. So that kinetic energy will not go anywhere in the best case scenario. Okay? Although it's theoretical, practical nahi hai. And that can be converted back to generator. That can be used to lift something up. And when it is lifted up, you have potential energy. That can be converted back to something. Is there a dam banaye? So ye sare kya hai? They are all useful. They are called useful forms of. तो डैम हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गई, मोटर हो गया, ये क्या है, यूजफुल फॉर्म्स ऑफ एनर्जी है थियोरेटिकली. इसमें जहां जहां पे भी हीट आएगा, जहां जहां पे क्या आएगा, हीट और मास ट्रांसफर, वहां पे क्या होगा कि वो यूजफुलनेस खत्म हो जाती है उनकी. आप समझ आ गई बात? ये हम दो डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनर्जी. अच्छा, अब ये इतना इंपॉर्टेंट है, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि थर्मोडायनेमिक्स के लोगों ने फिर एक काम किया इस यूजफुल में जो सबसे आसान है ना आपके आपको समझने के लिए, वो है वर्क. वो क्या है? वर्क इंटरेक्शन. अब वर्क आपने जो अभी तक पढ़ा है मैकेनिक्स में, वो क्या है, यू हैव सम फोर्स regardless of where this that force is coming from, wo koi push kar raha hai, koi electrical force hai, koi kuch bhi hai na, kahin pe bhi, but that force is actually moving through some distance. Let's say this is a vector. Mere khayal mein is book mein ye s use kar raha hai, theek hai, s vector use kar raha hai, aur main yahan pe kyunki bold nahi kar sakta, main ye kar raha hu, theek hai, and it is some, and remember this integral will depend on the path. Okay, so from some s1 to some s2, this is what we mean by mechanical work. What thermodynamics guys have done, they want to use this name work for all those interaction which are organized. Ye baat samajh aa rahi hai ki wo kya karna chahta hu main abhi? Before I make this new definition, I want to tell you why we are doing this. All the interaction which are organized, which are useful, which are reversible in theory, yeah, and which does not involve any random phenomena, the community of thermodynamics want to call all of them as work. तो अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा कि work की ये definition क्या करनी पड़ेगी हमें, क्या करना पड़ेगा इसके साथ, इसको हमें we would like to expand this definition.
like to? So मैकेनिक्स में वर्क का क्या डेफिनेशन था? द इंटीग्रल ऑफ फोर्स ओवर सम डिस्टेंस, लाइन इंटीग्रल. लेकिन अब वर्क का डेफिनेशन डिफरेंट होगा. एंड आई वॉन्ट यू टू रीड दैट बिकॉज दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट टेक्स्ट. ओके एंड देन वी विल ट्राई. जब आप उस डेफिनेशन को पढ़ेंगे ना तो आपको मेरी सारी बातें याद आ जाएंगी थोड़ी देर पहले जब मैंने की है. यूजफुल, आपने अपने दिमाग में यूजफुल रखना है, ऑर्गेनाइज रखना है, रिवर्सिबल रखना है, 100% एफिशिएंसी इन बेस्ट केस सिनेरियो इन थ्योरी. फिर आप मुझे बताएं कि डू यू एग्री विद दैट डेफिनेशन और नॉट. एंड आई वुड ऑल्सो लाइक सम इनपुट फ्रॉम यू. तो ये आप बेशक पढ़ लें, ये जो इन्हें ये वही बातें जो मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ. ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी और ये आई वुड लाइक यू टू रीड दिस बिकॉज वी हैव डन दिस सो मेनी टाइम्स. यूनिट्स ऑफ एनर्जी भी आपको पता है, कंजर्वेशन भी आपको पता है कि टोटल एनर्जी इज कंजर्व्ड, वो तो हमने किया है. नाउ दिस इज द थिंग विच आई वॉन्ट टू यू टू अंडरस्टैंड, ब्रॉडनिंग द अंडरस्टैंड और अंडरस्टैंडिंग ऑफ वर्क. सो दिस इज द स्टार्टिंग पॉइंट, दिस इज हाउ यू स्टडीड वर्क. एंड नाउ वी वॉन्ट टू हैव अ डेफिनेशन, क्योंकि वी वॉन्ट टू इंक्लूड ऑल दोज यूजफुल फॉर्म्स ऑफ इंटरेक्शंस. अब आप ये पढ़ लें, लेट मी हाईलाइट थर्मोडायनेमिक डेफिनेशन ऑफ वर्क. ठीक है, सो लेट मी हाईलाइट दिस एंड आई वुड लाइक सम ऑफ यू टू रीड इट एंड देन वी डिस्कस इट. हु कैन रीड दिस नाउ? जस्ट वन ऑफ यू शुड रीड दिस नाउ. Start from work. Work is just one of you, please. Work is done by a system on its surroundings. If the sole effect on everything external to the system could have been the raising of a weight. अब यहाँ पे इसको एनालाइज करें. ठीक है ना, यहाँ पे सोल इफेक्ट का क्या मतलब है? मैं अभी इसको अंडू कर रहा हूँ. आई जस्ट वॉन्ट यू टू सी वाई डज ही से सोल इफेक्ट. ये मेरी कौन सी जो मैं वर्ड यूज कर रहा था, कौन से वर्ड यहाँ फिट हो रहे हैं? You assume some conversion mechanism which is ideal. So for example, you are assuming an ideal motor, an ideal generator, an ideal transformer. ठीक है? So any interaction which can be converted, or typically society में हम किसी चीज को ऊपर उठाना चाहते हैं. ठीक है? और ये हिस्टोरिकली मैन हैज, आई मीन मैन और वुमन और व्हाटएवर, द ह्यूमंस, दे हैव अ डिजायर फॉर रेजिंग ऑब्जेक्ट्स बिकॉज दैट इज सो यूजफुल. इफ यू रेज वाटर यू हैव पोटेंशियल एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ डैम्स. या सो दैट्स इट्स अ वेरी गुड थिंग. सो रेजिंग ऑफ अ वेट इज रिप्रेजेंट बेसिकली ये जो रेजिंग ऑफ अ वेट है, ये मेरी कौन सी लैंग्वेज को रिफ्लेक्ट कर रहा है? मैं वहां पे मैं वर्ड यूज किया था, ये यूजफुलनेस को रिप्रेजेंट कर रहा है. सोल इफेक्ट रिप्रेजेंट कर रहा है आइडियल बेस्ट केस सिनेरियो ऑफ कन्वर्जन. सो एनी इंटरेक्शन और एनी क्वांटिटी दैट कैन बी कन्वर्टेड टू यूजफुल फॉर्म ऑफ एनर्जी. या और ये एक्सटर्नल टू द सिस्टम, इसने क्या किया है कि दिस सिस्टम इज एक्चुअली giving that energy to the surrounding. ये बात इसने इसलिए की है कि we typically design systems to do useful things. System बनाने का हमारा क्या मकसद होता है? To do useful stuff. System हम इसलिए नहीं बनाते कि हम उसको energy दें. हाँ, देनी भी पड़ती है inverter के केस में, battery के केस में, लेकिन ultimately we want to use that system. So do you guys now agree with this definition? And why is this better than the mechanical definition? So this is called thermodynamic work. Thermo. अब आपने identify कैसे करना है? आपने सिर्फ ये देखना है
You don't need actual work, you just need that to establish by reasoning this soul effect. अब इसको हम इस example से समझते हैं, ये आप खुद पढ़ ले, मैं आपको figure दे के बता देता हूँ, ठीक है? But one thing is clear that work does not represent something which is transferred. Work is just a process or a mechanism through which energy is transferring, ठीक है? और ये मेरे ख्याल में let's again look at this example. So जो left side system है system A, इसमें मुझे बता सकते हैं कि जो पेडल व्हील मूव कर रहा है, लेट्स से आपने पेडल व्हील ये जो एरो है ना, रेड एरो सर्कल एरो, व्हाई इज दिस काइनेटिक मोशन ऑफ द व्हील व्हेन इट इज मूविंग? तो अब बाउंड्री क्या है, ये डैश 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 बाउंड्री है ना, ये आपकी बाउंड्री ये होगी ना, और ये सराउंडिंग आ गया, ये क्या आ गया, बल्कि सराउंडिंग नहीं, मैंने अभी भी गलत कर दिया, दो सिस्टम्स है बेसिकली, एक ये सिस्टम है जो पेडल पेडल आपका सिस्टम है, और ये जो बाहर गैस है ये क्या है, सराउंडिंग है, गैस क्या है, सराउंडिंग है। तो ये पेडल नहीं, मेरे ख्याल में शायद ये कहना चाह रहा है कि अगर ये मे बी द एयर इज सर्कुलेटिंग, मे बी वो पढ़ा मैंने नहीं है और से, इफ द एयर इज सर्कुलेटिंग, लेट मी जस्ट रिमूव एवरीथिंग, इफ द एयर इज सर्कुलेटिंग व्हाट कैन इट डू, इट कैन रोटेट दिस पेडल, या यस और नो? सो इफ देयर आर नो लॉसेस, देयर आर नो losses, what will happen? You have converted the energy from the gas, और ये असल में इसने शेप कैसे बनाई है पेडल की, ये शेप इसने एरोडायनामिक कैसे बनाई है कि that can actually turn the wheel, that turn this wheel. So the energy of the gas can be converted to kinetic energy of this pedal wheel. तो ये वो soul effect वाली बात होगी ना। Now this can then be connected, ye hata de sari cheeze, this can then be connected to some load, and that load through some pulley probably, and that load can be lifted in best case scenario. Isse aap agree kar rahe hain? Gas transfers its energy to the pedal moves, and assume all the best case scenario that can be connected through some pulley to some load, and that load, that object can be raised, and you have that. So we can say that okay, the gas at high pressure transferring energy to the pedal is a kind of work. It's a kind of work. Lekin wo direct hai. Ye isi pe aa jata hai ki you can see the force, you can identify the force. To ye direct hai, indirect nahi hai. Ab hum idhar aa jate hain. बैटरी, लेट्स से दिस इज योर सिस्टम, यहां पे आप बताएं क्या कैसे इसको, सो नाउ व्हाट आई वांट टू से इज दैट दिस इलेक्ट्रिकल एनर्जी ट्रांसफर थ्रू द बाउंड्री फ्रॉम द बैटरी टू द सराउंडिंग इज इलेक्ट्रिकल वर्क, इलेक्ट्रिकल आप इसको वर्क कहना चाहते हैं, थर्मोडायनेमिक वर्क, तो इसको आप कैसे जस्टिफाई करेंगे बताएं? You can assume an ideal motor, yeah, and that motor through some shaft and through some pulley can be attached to a load, and that load can be lifted. Motor ko hum isi ke liye use karte hai na, pani ko uthane ke liye load ko. So electrical work is a type of thermodynamic work. ये बात समझ आ गई आपको? या नहीं? Yes or no? Because what you are saying is that electrical energy can be 100% converted to
kinetic energy, that kinetic energy can be used to raise an object. ठीक है, ये basically हम ये कहना चाहते हैं. और ये कन्वेंशन भी आप देखिए कि वर्क डन बाय द सिस्टम यू विल टिपिकली सी दिस टू बी पॉजिटिव, वर्क डन ऑन द सिस्टम विल बी नेगेटिव. ये चेंज हो सकता है फिजिक्स और केमिस्ट्री के बुक्स में डिफरेंट हो, बिकॉज इन इंजीनियरिंग वी वांट सिस्टम्स, वी डिजाइन सिस्टम्स दैट आर यूजफुल, दैट कैन डू समथिंग. सो उसमें वर्क डन बाय द सिस्टम इज टेकन पॉजिटिव. इन फिजिक्स इट कैन बी द अपोजिट. अच्छा, दूसरी चीज जो समझनी है ना वो आपने, वो ये कि अभी तक हमने ये किया है कि वी यूज दिस इंटीग्रल एंड लेट्स से दिस इज फोर्स, और लेट्स से मैं सिर्फ मैग्नीट्यूड ले रहा हूँ और ये सेम डायरेक्शन है, ठीक है ना. सो अगर ये इवन वेक्टर भी कर दूं तो डॉट डी एस, और ये मैं डी यूज कर रहा हूँ, ठीक है, D for differential, or फिर some S1 and some S2, and then I call it work. Okay. But sometimes I would like to have an integral like this. Small work, differential work, and then I would like to say W1, W2. Now this is wrong. This is wrong. Why this is wrong? It's because work is not a property. हमने एक बात की थी ना कि this integral depends on how force changes with s. ठीक है ना, अगर ये constant है तो इसकी एक value होगी, अगर ये linearly change कर रहा है. आपको अगर मैं scenario बता दूं आपको समझ आ जाएगी कि मैं कहना क्या चाहता हूँ. Let's say आप एक थोड़ा सा plot में बनाओ, मेरे पास दो केसेस हैं, यहाँ पे डिस्टेंस है और यहाँ पे फोर्स है, क्या, और यहाँ पे भी डिस्टेंस है और यहाँ पे फोर्स है. लेट्स से यहाँ पे कांस्टेंट फोर्स है और यहाँ पे फोर्स चेंज होकर रहा है, इन दोनों केसेस में वर्क डन सेम होगा, फाइनल वैल्यू सेम है. ये टू न्यूटन है और ये फाइनल वैल्यू इसकी टू न्यूटन है, इसमें वर्क डन सेम होगा दोनों में या डिफरेंट होगा? Tell me. आवाज आ रही है मेरी आपको? सब डिफरेंट होगा. हाँ, डिफरेंट होगा ना. तो हमने प्रॉपर्टी की क्या डेफिनेशन की थी कि प्रॉपर्टी शुड नॉट डिपेंड ऑन द वे थिंग्स आर हैपनिंग, ठीक है ना. सो वर्क इज नॉट अ प्रॉपर्टी. सो ये जो काम है ना, हम ये नहीं कर सकते. ये हम कर सकते हैं ये, क्योंकि ये किस चीज पे अप्लाई हो रही है, ये एस क्या है? एस इज नॉट वर्क, एस इज डिस्प्लेसमेंट. डिस्प्लेसमेंट इज अ प्रॉपर्टी, ठीक है, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट ही आपको वॉल्यूम देता है ना. वॉल्यूम इज अ प्रॉपर्टी, डिस्प्लेसमेंट इज अ प्रॉपर्टी. स्प्रिंग की जो स्प्रिंग है, आप स्प्रिंग को आप डिस्प्लेस कर रहे हैं, इट्स प्रॉपर्टी. सो बट वर्क इज नॉट ए प्रॉपर्टी. तो अब जब कोई इंटीग्रल डिपेंड कर रहा है पाथ पे, तो इसको हम कहते हैं इनएग्जैक्ट, क्या, और जब पाथ पे ना डिपेंड करे उसको हम क्या कहेंगे? एग्जैक्ट. एग्जैक्ट के लिए हम डी यूज कर सकते हैं, डी एक्स. Dx means that x is an exact, x is a property and dx is an exact differential, and you can do this then. But if you are dealing with an inexact differential, because the quantity is not a property, then you have to change it, and then you have to change that to delta, just to distinguish. Delta W का मतलब ये है कि ये inexact है. और फिर आपको ये भी हक नहीं पहुंचता कि आप ये लिख दें, क्योंकि ये W1 W2 लिखने का मतलब ये है कि ये इसकी फाइनल और इनिशियल वैल्यूज है. ये काम आप सिर्फ प्रॉपर्टी के साथ कर सकते हैं. किसके साथ? W इज नॉट अ प्रॉपर्टी. तो उसका फिर हाल ये है कि आप ये कर दें
कि हम यहाँ पे 1 2 लिख दो, और 1 2 का मतलब ये नहीं है कि ये w की वैल्यूज हैं, 1 2 का मतलब ये है कि यू आर डीलिंग विद टू स्टेट्स, स्टेट 1 स्टेट 2, ठीक है। और वो जो भी आप फॉर एग्जांपल दिस कुड मीन s1, जब आप इसको इवैल्यूएट करेंगे, लेट्स से ये मैं हटा देता हूँ और मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए कह देता हूँ कि लेट्स से दिस डेल्टा w इज f टाइम्स ds, f टाइम्स ds, यहाँ मैं d लिख सकता हूँ क्योंकि ये इस प्रॉपर्टी है, बट f विल डिपेंड ऑन s, यू कैन से f ऑफ s, देन यू इंटीग्रेट दिस। अब यहाँ पे आप चूंकि आपको s मिल गया ना डिफरेंशियल, अब यहाँ पे आप लिख सकते हैं s1 s2, तो s1 का मतलब ये है कि ये स्टेट 1 है, तो स्टेट 1 पे आपको s1 अप लिख सकते हैं आप और s2 लिख सकते हैं, लेकिन w के लिए w1 w2 अगर आप लिखेंगे वो गलत होगा, क्योंकि w1 w2 लिखने का मतलब ये होगा कि w1 प्रॉपर्टी है, उसकी वैल्यू है, एंड देन इट शुड नॉट डिपेंड ऑन द पाथ, ठीक है, तो ये गलत होगा। ये हम जब सॉल्व करेंगे ना कोई एग्जांपल या प्रॉब्लम, फिर आपको समझ आ जाएगी कि हम डेल्टा कब यूज़ करेंगे और हम डी कब यूज़ करेंगे। इससे अगर मैं आपको क्योंकि आपको पता है कि हीट भी इसी तरह करता है, लेट्स से हीट के लिए हम यूज़ कर रहे हैं क्यू, क्यू इज सम द सिंबल यूज्ड फॉर हीट, तो मैं डी क्यू भी नहीं लिख सकता, मुझे क्या लिखना पड़ेगा उधर, सो अ स्मॉल चेंज इन क्यू विल बी रिप्रेजेंटेड बाय डेल्टा क्यू, एंड इवन इफ आई वांट टू इंटीग्रेट दिस, दिस विल नॉट बी एन एग्जैक्ट इंटीग्रल, so it will be okay, I will have to use 1 2 and then I have to work it out, unless I find something like that, I'm not allowed to use q1 and q2. The last thing I would like to discuss today is power, so let me now move on to that page, and I would like some of you to tell me what is power. Power se aap what will be your definition of power? Just tell me. Can someone try to tell me, to recall what is power? It is energy per unit time. एनर्जी पर यूनिट टाइम, मैं इसे स्टार्ट कर लेता हूँ, ठीक है। कैन एनीवन इम्प्रूव दिस और डज एनीवन डिसएग्री विद दिस? इसमें क्या प्रॉब्लम है इस तरह के लिखने में? मैं बता देता हूँ, लेट्स से मेरे पास ये टाइम है ना, टाइम एक्सिस है, और ये टाइम 1 है, और ये क्या है, टाइम 2 है, तो मैं ये लिख सकता हूँ, एनर्जी, मैं ये लिख सकता हूँ एनर्जी एट वन एंड एनर्जी एट टू, कैन आई डू दैट? ये सर नो, यस, इस तरह लिखने में क्या प्रॉब्लम है, कोई बता सकता है? ये काम आप कम हम कब कर सकते हैं? एक्चुअली आपने इसके लिए हम लैंग्वेज हम क्या यूज़ करते हैं, आप कभी आपने ये देखा कि एनर्जी पर यूनिट टाइम को आपने पावर देखा हो, पावर कहा हो? एक्चुअली इट्स द रेट ऑफ ट्रांसफर ऑफ एनर्जी और रेट ऑफ चेंज ऑफ एनर्जी, ठीक है, तो ये बेसिकली डेरिवेटिव है, ठीक है, क्या है, और इसकी वजह ये है कि जिस तरह हमें हमें रेट क्यों चाहिए होता है, रेट के एग्जांपल मैं दे देता हूँ ना, वेलोसिटी इज एन एग्जांपल ऑफ अ रेट, एक्सेलरेशन इज एन एग्जांपल ऑफ अ रेट, एंड नाउ पावर इज अनदर एग्जांपल ऑफ अ रेट, ये रेट्स हमें क्यों चाहिए होते हैं, क्योंकि ये चेंज कितने टाइम में है, ये चेंज ये इस टाइम में है ना,
I need a quantity at a single point. I need a quantity at a, and that quantity must represent what? It must represent change in some form. So zero time mein kitna change aayega? Bataye mujhe. Change kitna hoga zero time mein? यहां पे इस पॉइंट पे टाइम डेल्टा टी भी जीरो है तो डेल्टा ई क्या हो जाएगा इधर वो भी बताएं मुझे. कैन यू हैव नॉन जीरो चेंज इन एनर्जी विद इन नो टाइम इन एनी फिजिकल सिस्टम? नो. यस और नो? हु वुड? क्योंकि आप कोई भी एनर्जी और कोई भी फिजिकल प्रॉपर्टी आप विद इन नो टाइम चेंज नहीं कर सकते. तो इसका मतलब यह है कि चेंज इज नॉट अ यूजफुल थिंग एनी मोर. एट ए पॉइंट यू कैन ओनली टॉक अबाउट रेट्स, और इसलिए आप लिमिट लेते हैं क्योंकि ये लिमिट उस पॉइंट पे डिफाइंड है जिसको आप फिर रेट कहते हैं. क्या? सो रेट और इंस्टेंटेनियस रेट, दैट्स व्हाट यू मीन बाय इट्स जस्ट टू हैव ए क्वांटिटी which gives you something similar to change. It is not change, but it is related to change. It gives you the rate of change, because rate of change... Achha, why is rate of change more important than change? Ji, mujhe aap bata zara. So, for example, mujhe power aur energy mein kaun sa zyada useful hai dono mein? Application point of view se, पावर और एनर्जी में कौन सा यूजफुल है? पावर यूजफुल है या एनर्जी यूजफुल है? डिटेल किस में ज्यादा है मुझे बताएं. आपको डिटेल चाहिए ना, मतलब यू वांट टू नो एज मच एज यू लाइक अबाउट ए प्रोसेस. कोई लेट्स से कोई फिनोमेना हो रहा है ना, ठीक है, there is a phenomena and you want to understand it or analyze it as much as you can so that you can control it. Why do we try to understand things? Because you want to control them. Ab mere paas time hai aur mere paas time ke against kya hai? Power hai. Aur let's say ye is tarah vary kar raha hai to isse to main energy calculate kar lunga na. Area mujhe kya mil jayegi? Wo units wali cheez ke sath aake. But if I tell you that between these two points I had this much energy, so can you recover this detail from that? Can you go back? Aapko ye detail na, aapko ye detail to nahi pata na. Ye to aise bhi ho sakta hai, aise bhi ho sakta hai, aise bhi ho sakta hai. How do you know? Baat samajh aa rahi hai aapko? Chalo isko chhod lete hain, velocity aur distance ko keh dete hain na. ये वेलोसिटी है और आपकी वेलोसिटी ये थी, ठीक है. अब ये आपको पता है कि आप ऐसे गए हैं तो ये एरिया क्या दे देगा आपको? डिस्टेंस, या सम डिस्टेंस. अब मैं आपको इस पूरे इंटरवल के लिए ये वैल्यू दे देता हूं. एस टू माइनस एस वन इज इक्वल टू लेट्स से 10 मीटर. Can you recover this variation of velocity from this? मैं कह रहा हूँ कि यार मैं घर से निकला हूँ और मैं पहुंचा हूँ उधर ब्लू एरिया और मैंने जो है 10 किलोमीटर डिस्टेंस तय किया है. कैन यू टेल मी हाउ आई वेंट देयर? वट वॉज माई वेलॉसिटी वेन आई वॉज क्रॉसिंग ऑफ 10? कैन यू टेल मी दैट जस्ट फ्रॉम दिस नंबर? यस और नो? No, because you lost all the detail. So when you want to control things, you need to know things in a very fine detail. So rates are always important because they give. वो आपको कहते ना कि वो लम्हे की हर लम्हे की मुझे खबर मिलनी चाहिए. जो ये बॉस होता है ना, वो हर एम्प्लॉय हर टाइम पे क्या कर रहा है उसको हर चीज की खबर ही, तभी वो उसको मैनिपुलेट और कंट्रोल कर सकता है ना. सो पावर और एनर्जी में वही फर्क है जो वेलोसिटी और डिस्टेंस में है. अब समझ आ रही है आपको बात?
because power give me all the detail. Energy hides the detail. I don't need, I want to know everything. So मुझे अगर किसी system का power पता है over a period of time, तो I can change that power. मैं उस power को change करके अपनी मर्जी का result ले सकता हूँ. Energy अगर मुझे पता चल भी जाए तो मैं क्या कर लूँगा. अब समझ आ रही है आपको बात? Yes or no? अब भी इस डेफिनेशन में प्रॉब्लम है, इसमें अब भी प्रॉब्लम है. हमें कौन सी एनर्जी चाहिए? क्योंकि पावर का कंसेप्ट कहां पे आता है? वो मैंने एक कीवर्ड यूज की थी, क्या क्या वर्ड यूज किया, क्या होता है मैंने, यूजफुल. तो ये जो पावर है, इफ पावर इज टू बी अ रेट ऑफ चेंज ऑफ एनर्जी, this must represent a transfer of energy. This must represent कि transfer हो रहा है ना, तभी तो आपको वो power दे रहा है कोई चीज या ले रहा है आपसे. तो अगर ये useful नहीं है तो मुझे क्या फायदा उसका? अब समझ आ रही है? तो power is actually the working rate. It is not the rate of change of energy. क्योंकि energy may or may not be useful. समझ आ गई? इट्स द रेट ऑफ डूइंग वर्क, रेट ऑफ, क्योंकि वर्क इज नॉट जस्ट एनर्जी, इट इज अ यूजफुल फॉर्म ऑफ, आई वुड नॉट से फॉर्म ऑफ एनर्जी, इट्स अ मींस और इट्स अ प्रोसेस व्हिच गिव्स यू यूजफुल एनर्जी. क्योंकि वर्क जब होता है तो तभी एनर्जी ट्रांसफर होती है. वर्क ओनली हैपन्स एट द बाउंड्री. So power is also something which only can be defined at a boundary. So not just any energy, but useful energy, or वहाँ पे हम working. So ये basically अगर work के लिए वो आपने W use कर दिया, work के लिए आपने क्या use कर दिया? तो mechanical work क्या होता है? बताएं मुझे. F dot, or let's say between S1 and S2 है ना? तो अब मुझे बताओ पावर क्या होगा? पावर इट विल बी W डॉट. और यहां पे मुझे ये बताएं कि यहां पे क्या होगा? ये डॉट n में से किस पे लगेगा? आप बताएं मुझे, F पे लगेगा या S पे लगेगा? Will be F dot, will it be integral of F dot ds dot or F dot dot ds? ये हमने first lecture में discuss किया था. ये मैंने आपको क्या कहता कि work done क्या होता है? F ds होता है, S df नहीं होता. आपको ये discussion याद है? वो जब हमने multivariable calculus size को establish किया था. So S के ऊपर जब आप dot लगाएंगे तो क्या हो जाएगा? बेसिकली इसको आप डिफरेंशिएट करेंगे और आप बताएं डिफरेंशिएट में इंटीग्रल, यू कैन एक्चुअली यू कैन राइट दिस डी एस एज डी एस ओवर डी टी. अगर आप चाहते हैं इसको, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं डी टी और डी टी. तो ये क्या हो जाएगा? और बेसिकली ये इंटीग्रल नहीं होगा क्योंकि आपको एट ए पॉइंट चाहिए ना, ये आपको एट ए पॉइंट चाहिए. हम इसको ऐसे देख लेते हैं ना कि अगर ये, इसको मैं हटा देता हूँ ठीक है, क्योंकि आपको कंफ्यूज कर रहा है. ये इंटीग्रल फॉर्म नहीं है. हमें बेसिकली टाइम पावर हमें चाहिए एक ही टाइम पॉइंट पे. इस पे एक ही टाइम पॉइंट पे. तो ये इंटीग्रल आपको नहीं चाहिए. फिर आप उसको, इसका ये चाहिए जो डी डब्ल्यू, तो आप नहीं ले सकते क्योंकि इनएग्जैक्ट है. डेल्टा डब्ल्यू इज इक्वल टू एफ डॉट ये हो जाएगा, ये v हो जाएगा और ये dt हो जाएगा ठीक है. दिस विल बिकम v, दिस विल बिकम dt. नाउ यू डिवाइड बोथ बाय dt, ये कैंसिल हो जाएगा एंड योर पावर इज एक्चुअली w डॉट
which is F dot V. So when you take the dot product of force and velocity, you get what? You get power, but this is only mechanical power. This is only. हमने तो thermodynamics में work को broad कर दिया ना. Work को हमने क्या कर दिया? Broad कर दिया. उसमें electrical भी आ गया. तो फिर ये electrical power हो गया. फिर इस तरह chemical power. ये सारी चीजें फिर उसमें हम next time इसको discuss कर लेंगे. ठीक है? So the definition of power is not just F dot V. It is also voltage times current. क्योंकि that will give you electrical power. और वो भी इसी तरह that is another example of working rate. क्योंकि वो rate of doing electrical work है. So rate of doing mechanical work is mechanical power. Rate of doing electrical work is electrical power. Rate of doing chemical work is chemical power and so on. अब आपको पता है heat is also heat flow rate जो है ना क्या? Heat flow rate is also a transfer of energy. Yes or no? बताए मुझे. मेरे पास heat है और मैं कहता हूँ ये Q है और मैं उसके ऊपर क्या लगाता हूँ? Dot. तो ये क्या हो जाएगा? Heat flow rate. ये rate of change of energy है लेकिन ये power नहीं है. ये power क्यों? क्योंकि heat flow rate is not a useful form of energy transfer. ये बात समझ आ रही है? ये वाली कुछ बुक्स में ये लिखा होता है लेकिन वो इनको थर्मोडायनामिक्स जिसको नहीं पता वो ये गलती कर सकता है. थर्मोडायनामिक्स जिसको समझ आती है वो कभी भी हीट फ्लो रेट पावर नहीं कहेगा, जस्ट हीट फ्लो रेट. बस क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं बिफोर वी क्लोज दिस डाउन.